हेलो गाइस, अगर आपके फार्म में बार बार बीमारी आ जा रही है और अगर आपके चिक्स बीमारी से ग्रासित हो जा रहे हैं तो आपके फार्म में कोई भी गड़बड़ी नहीं है और आपकी देखभाल भी एक नंबर है। लेकिन गड़बड़ी कहाँ पे आ रही है? अगर आपके फार्म में आपके चिक्स बार बार बीमारी से ग्रासित हो जा रहे हैं तो आपके फार्म की गड़बड़ी नहीं है, इसमें आपकी साफ़ सफाई की गड़बड़ी है। साफ़ सफाई अगर अच्छे तरीके से अगर आप नहीं करते तो आपकी मुर्गियों को पिछले बैच की बीमारी इस नए वाले बैच में आ सकती है। तो फार्म की साफ़ सफाई किस तरीके से करेंगे, हम इस वीडियो में इसी बात पे बात करेंगे। हम आपको इसी के लिए जानकारी देंगे कि आप अपने फार्म की साफ़ सफाई किस तरीके से करें ताकि आपके पिछले बैच की बीमारी आपके प्रेजेंट बैच में बीमारियां ना पहुंचे। तो बात करते हैं हम किस तरीके से साफ़ सफाई होगी। तो दिखाते हैं हम आपको अपने फार्म की सारी चीज़ें। तो आप देख सकते हैं कि हमारे फार्म में जो भूसी थी, भूसी की लोडिंग हो चुकी है। भूसी की हमने लोडिंग करवा के ख़त्म कर दिया है। अब हमारा इसके बाद का स्टेप होगा कि हम इसको झाड़ू लगाएंगे। झाड़ू लगा के जो भी थोड़ी बहुत निकलता है इस तरीके से अभी आप देख सकते हैं निकला हुआ है। तो जो भी थोड़ा बहुत निकलता है उसको भी हम बाहर के फेंक देंगे। उसके बाद का हमारा स्टेप होगा कि कहीं कहीं इस तरीके से चिपकी हुई होगी। अभी आप देखेंगे तो थोड़ी बहुत इस तरीके से चिपकी हुई है वीट। जहाँ भूसी थोड़ी सी कम रहती है, मुर्गियाँ भूसी को इकट्ठा कर लेती हैं, इस तरीके से वहाँ चिपकी हुई होंगी। तो इसको भी हम निकालेंगे। इसको निकालने के तुरंत बाद हम अपने फार्म में इस कीड़े के लिए दवा डालेंगे। देख सकते हैं कीड़े के लिए दवा, जो कि हमने पिछले वीडियो में बात करा है कि इस कीड़े के लिए कौन सी दवा होती है। अगर आपने नहीं देखा है, अगर आपको नहीं पता तो हमारा पिछला वाला वीडियो देख के समझ सकते हैं कि वो कौन सी दवाइयाँ हैं। तो वो दवा डाल के इसको फिर क्लीन करेंगे। क्लीनिंग करने के बाद इसको झाड़ू लगा के दोबारा से उसको साफ़ करेंगे। साफ़ करने के बाद अगर आपके पास व्यवस्था है तो इसकी गुड़ाई करें। गुड़ाई करने का फ़ायदा ये होता है कि जो बीमारियाँ ऊपर के तहे पे होती है वो सब ख़त्म हो जाती है, नीचे की तरफ चली जाती है। उसके बाद चूने का छिड़काव, चूने का लेप, उसके बाद के जो प्रोसेस होते हैं हम आगे वाले वीडियो में जैसे जैसे हम अपने फार्म में करेंगे आपको भी बताते चलेंगे। अगर आप हमारे साथ अपडेट रहेंगे तो 100% आपके फार्म में कोई बीमारी नहीं आएगी। पिछला बैच हमारा बहुत ही परफेक्ट था, 2500 ग्राम का वज़न एवरेज वज़न निकला। तो हमारी मैनेजमेंट के साथ साथ हमने अपनी क्लीनिंग, डेप्थ क्लीनिंग और मैनेजमेंट को भी बहुत बेखूबी से निभाते और काम करते चलते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आप हमारे साथ बने रहें, पिछली वीडियो भी देख के उस जानकारी को सीख सकते हैं किस तरीके से करा जाता है, किस तरीके का सारा मैनेजमेंट काम करता है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ। तब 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 अगर आप अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और हमारे फेसबुक पे अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अगर अभी तक आप अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं एक नए अपडेट में, तब तक के लिए धन्यवाद।